मैंने एक साल पहले RCT कराया था, लेकिन उसकी कैप आज निकल गई है, क्या करूं? देखिए, अगर आपकी RCT की कैप निकल गई है तो आपको कुछ बातों का ख्याल रखना है। सबसे पहले, जो कैप निकल गई है उसको संभाल के रखिए। अगर वो ठीक कंडीशन में है तो जब भी आप उस कैप को डेंटिस्ट के पास लेके जाएंगे वो उसको दोबारा से फिक्स कर देंगे। नंबर टू, जितना जल्दी हो सकता है आप किसी भी नियर बाय डेंटल क्लिनिक विजिट कीजिए, क्योंकि क्या होता है, जब भी हमारी कैप निकल जाती है और अगर हम काफी टाइम तक उस कैप को दोबारा से फिक्स नहीं कराते हैं तो दांत के ऊपर थोड़े से गम्स की ग्रोथ हो जाती है, जिसकी वजह से उस कैप को उसी दांत के ऊपर दोबारा से फिट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो जैसे ही आपकी कैप निकलती है, ट्राई कीजिए कि एक या दो दिन के अंदर ही आप नियर बाय डेंटिस्ट के पास जाएं और उस कैप को दोबारा से फिक्स कराएं। नंबर तीन, अगर आप किसी कारण से डेंटिस्ट के पास नहीं जा पा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल आप कहीं बाहर हैं, किसी शादी में या फिर किसी गांव में हैं और तब कैप आपकी निकल गई है, तब ऐसी कंडीशन में ट्राई करो, जब तक आप कैप रीफिक्स नहीं करा लेते तब तक उस दांत से कुछ भी, कोई भी हार्ड चीज ना खाएं, कोई भी सख्त चीज को ना चबाएं, क्योंकि RCT के बाद दांत ब्रिटल नेचर का हो जाता है, जिसकी वजह से जब भी हम बहुत ज्यादा सख्त चीज को ही खाते हैं तो फ्रैक्चर के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। तो दांत को फ्रैक्चर होने से बचाने के लिए जब तक आप कैप को फिक्स नहीं कराते हैं तब तक उस दांत से कोई भी सख्त चीज ना खाएं, और तब तक अगर आपको कोई पेन या फिर कोई सेंसिटिविटी होती है तो आप गुनगुने पानी में नमक डाल के माउथ रिंस यानी कि कुरला कर सकते हैं, जिससे आपको काफी राहत मिलती है। तो इन स्टेप्स को फॉलो करके आप अपने दांतों की सुरक्षा रख सकते हैं और किसी बड़ी प्रॉब्लम के होने से बच सकते हैं। सो यस, दिस इज ऑल अबाउट टुडेज वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें। अलोंग विद दैट, इफ यू आर न्यू टू द चैनल, मेक श्योर टू सब्सक्राइब द चैनल बिलो एंड प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट एवरी नोटिफिकेशन। अगर आप मुझसे कॉन्टेक्ट करना चाहते हैं तो मेरे जितने भी सोशल मीडिया लिंक्स हैं वो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, वहां से आप मुझे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।